मित्रों, हमारे टोटके और घरेलू नुस्खों के चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, मैं आज आपको बताने वाला हूँ एक ऐसी औषधि जिसमें वात, पित्त, कफ तीनों विकारों का शमन करने की गुण है। मित्रों, जो आपको दिख रहा है ये पौधा, ये कहीं भी उग जाता है, लेकिन हमने इसकी खेती कर रखा है और हम इसका उपयोग करते हैं। इनके बीज का अलग तरीक़ों से, फूल का अलग, पत्तों का अलग। मैं आपको बारी बारी से बताने वाला हूँ कि आप इसे कैसे उपयोग कर सकते हैं। देखिए मित्रों, अगर आपका पेट बिगड़ा हो तो आप इसकी सब्ज़ी खा सकते हैं, इनके पत्तों को बनाकर। इनमें तीनों गुण पाए जाते हैं, वात और पित्त और कफ को शमन करने की। ये बहुत ही बढ़िया वायुनाशक पौधा है, जिसे आप कुकुरमुत्ता भी कह सकते हैं, चरोटी भी कहते हैं कुछ राज्यों में। हमने इसकी खेती कर रखा है, हमने इसके बीज का छिड़काव किया, फिर ये हमारे इस खेत में काफ़ी सारे उगे हुए हैं, जिसका हमने इसका कीट न लगे ये भी ध्यान रखते हैं। वैसे ही इसमें कीट लगता नहीं है। देखिए मित्रों, आप इसके पत्तों को सब्जी बनाकर सेवन कर सकते हैं। हल्के उबाल लीजिए, इसके पानी को कड़वापन होता है उसे फेंक दीजिए। उसके बाद आप ज़रूरत के आधार पे मसाले डालकर आप सब्जी बना सकते हैं। जब इसके बीज आ जाए तो उसके बीज को भी आप भून के सेवन कर सकते हैं। जिन भाइयों को, जिन बहनों को उनके घुटनों में दर्द होता है या वात रोग है, उसे इसके सब्जी, इसके बीज को भून के हमेशा के लिए चने की तरह थोड़ा थोड़ा सेवन करना चाहिए। इनके फूल है, इनके फल है, फली को आप इनके आलू के साथ या जो भी सब्जी बनाते हैं उसमें खा सकते हैं, जिससे आपको इसके औषधि गुणों का फ़ायदा मिल जाएगा। मित्रों, आप हमारे बगीचे में हैं, जहाँ इसकी काफ़ी सारी खेती की गई है और समय समय पर आपको हम इस तरह के और भी वीडियोस पेश करेंगे घरेलू नुस्खों से संबंधित। लेकिन मित्रों, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को, ताकि आने वाले हमारे वीडियोस आप और देख पाएँ। और अगर आपको जान पहचान में कोई भी भाई या बहन को ऐसा रोग है तो आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा।